रिकॉर्डिंग When should I start? Yes, please do. A very good afternoon, our honorable guest, Ms. Dipali Rana, our faculty members, and my dear friends. I, Chetna Bindale, the former General Secretary of WIIEEE DSIP Students Branch, would like to warmly welcome you all to 3@2022 Break the Bias, a collaboration between IEEE WIIEDSIP and Women's Development Cell WDC. Celebrating women, whether professionally or personally, is a sense of commitment to each and every woman in one's life. As we all are here to celebrate the presence of women in society and to celebrate their achievements, so in honor of International Women's Day, we have planned today's session for everyone to take time for inner peace and focus on their health, mental health. I would like to hand it over to Madhavi ma'am for the introduction of our guest, Ms. Dipali Rana. Madhavi ma'am, over to you. Thank you so much, Chetna. For the beginning, let me just start with the session. I'll just must introduce the ma'am. But first of all, I would like to wish everyone a very happy International Women's Day. This is a day dedicated to praising women's accomplishments in many social, political, and cultural spheres. We had our first session on women's rights yesterday, where we learned about numerous laws and articles concerning women and their rights. Today, we will be having a yoga session where our trainer, Ms. Dipali Rana, would train our students and faculty members with various yoga postures. We all know that yoga shouldn't be only done to reduce weight and, you know, to look lean, but it is also for an inner peace and to remain, you know, to be fit, to be physically fit. So I would like to welcome our guest today, Dipali ma'am. Over to you, ma'am. Hello, everyone. Good afternoon, everyone. Just a second. I would now request Ajay to introduce yourself to introduce our speaker to everyone. Advait. Okay. So I'll just introduce our speaker to everyone. Ms. Dipali Rana is an Indore-based certified yoga therapist. She has been practicing yoga for 6 years and holds a diploma in yoga from DAVV Indore. Dipali ma'am also has certification from reputed institutes in various healthcare techniques like as SBPASS, fire and dry cupping, yoga treatments, seeds and color therapy, breathing practices from Isha Foundation, meditation from Paramahansa Institute, power yoga, kids special yoga from DAVVP, so on and so forth. She teaches on a regular basis at Ryan International School in Indore and the Senior Citizen Group in Indore. She's also invited to staff training seminars in government institutions. Dipali ma'am is operating her online and offline yoga center called Yoga Ratna effectively and promoting the message of live a healthy life. I welcome you, Dipali ma'am, here. And we are very eager to know about different yoga postures from you. Over to you, ma'am. Okay. Thank you so much. Good afternoon, okay. Everyone. Ma'am, before you begin, we would like to felicitate you with the sapling. I would now ask our students to share the PPT. Okay. Yeah. Okay. So this is a small token of appreciation from all of us, ma'am. And thank you so much for being here. Okay. Thank you. Good afternoon, everyone. First, I would like to thank Vidyalankar School of Information Technology for inviting me and giving me this opportunity
to conduct yoga session today. Okay. जैसा कि आज हम सभी जानते हैं, हमारा आज का सेशन है योगा का, राइट? क्लियर है आप सभी को? एक सेकेंड ना, स्टूडेंट्स, कैन वी जस्ट अनशेयर द पीपीटी एंड जस्ट डू द स्पॉटलाइट ऑन मैम एंड जस्ट मेक मी आल्सो होस्ट. Yes, Deepa. Deepali, you can start. Okay, okay, okay. ठीक है. जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज का मेरा सेशन है योगा का, राइट? सभी फैकल्टी और कुछ स्टूडेंट कॉलेज से अटेंड कर रहे हैं ये सेशन. तो मैं बहुत अच्छी सारे आसन और स्ट्रेचिंग प्राणायाम कवर अप नहीं कर पाएंगे, मगर बहुत अच्छी स्ट्रेचिंग और कुछ आसन आपको ऐसे बताऊंगी जो आप अपने फिजिकल हेल्थ के साथ साथ, हम लोग मेंटल हेल्थ पर भी बात करेंगे आज, क्लियर? अगर हम मेंटल हेल्थ की बात करते हैं तो एक वर्ड हमारे माइंड में आता है, वो है स्ट्रेस. ये वर्ड सभी की लाइफ में कहीं ना कहीं है, स्ट्रेस लेवल. तो जितने भी आज के आसन प्राणायाम ब्रीथिंग टेक्निक रहेगी, उसमें हम स्ट्रेस लेवल कम करेंगे, फ्लेक्सिबिलिटी, इनर स्ट्रेंथ, मसल स्ट्रेंथ, ये सब इम्प्रूव करेंगे, ठीक है? स्पेशली वुमन्स, वुमन्स कहीं ना कहीं, सभी वुमन्स, गर्ल्स, स्टूडेंट्स, हमारी जो हम लोग हैं हेल्थ को हम इग्नोर कर रहे हैं, क्लियर? इग्नोर, इतनी भागम भाग वाली लाइफ में हम लोग हेल्थ की अगर बात करते हैं तो हमारा पूरा फोकस रहता है डाइटिंग, और आजकल डाइटिंग बोलना गलत है, फोकस हो गया हमारा फास्टिंग, राइट? तो अगर हम ओवरऑल हेल्थ की बात करें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल की बात करें, तो हेल्दी ईटिंग हैबिट्स के साथ में योगा को आप अपनी लाइफ का एक पार्ट बनाएं. योगा को आप अपनी लाइफ का एक पार्ट कैसे बनाएंगे? सबसे पहले दो वर्ड आपकी जो डिक्शनरी में टॉप पर है उसको डिलीट करना होगा. कौन से दो वर्ड हैं? सबसे पहला वर्ड है हमारे पास टाइम नहीं है, राइट? बहुत अच्छे से सब हाँ बोल रहे हैं, ठीक है, ठीक है. सेकेंड वर्ड है आज नहीं, कल से करेंगे पक्का, राइट? यस और नो? करेक्ट. यस, करेक्ट. तो प्लीज अपने हेल्थ पे सबसे पहले ध्यान दें और ये दो वर्ड डिलीट करें और योगा को अपनी लाइफ में अपनाएं, ठीक है? अपना बॉडी पोस्चर सुधारें. मैक्सिमम स्टूडेंट अपनी स्पाइन, मैक्सिमम फैकल्टी बैंड होके नहीं, स्ट्रेट होके बैठेंगे सब भी, अपने स्पाइन का स्पेशली ध्यान रखेंगे, क्लियर? मैं आपको कुछ सिटिंग पोजीशन के आसन बताऊंगी, स्ट्रेचिंग बताऊंगी. आज के मेरे सेशन में रहेगा सबसे पहले ओम चैंटिंग. सारे आसन के बेनिफिट आसन के टाइम मैं आपको बताती जाऊंगी, क्लियर करती जाऊंगी. ओम चैंटिंग, उसके बाद है स्ट्रेचिंग, सूर्य नमस्कार, प्राणायाम, और बहुत ही प्यारी स्पेशल वुमेन्स डे के लिए फेस योगा, ब्रीथिंग टेक्निक, मेडिटेशन, क्लियर? तो ज्यादा बोर ना करते हुए स्टार्ट करें, हम सभी स्टार्ट करें. चलिए, जब भी हम लोग स्टार्ट करेंगे किसी भी चीज को, एक अच्छे कार्य की शुरुआत करेंगे हम लोग ओम चैंटिंग के साथ. ओम जो होता है तीन वर्ड से मिलकर बना हुआ है, आ उ म. आ जो होता है सबसे छोटा, उ उससे बड़ा, और म सबसे बड़ा. जब भी हम इसका उच्चारण करेंगे आ उ म, और म के वाइब्रेशन को खूब अच्छे से फील करेंगे, ये भी हमारे स्ट्रेस लेवल को बहुत हद तक कम करता है. तो प्लीज जॉइन योर हैंड्स, क्लोज योर आईज, स्पाइन शुड बी स्ट्रेट, टेक अ डीप ब्रीथ. Take a deep breath. एक ओम के साथ करेंगे हमारे आज के सेशन की शुरुआत. लंबी गहरी सांस लें.
Slowly open your eyes. Relax. बहुत ही अच्छे आसन करवाऊंगी तो प्लीज पूरी एनर्जी के साथ करेंगे उस फेस पे प्यार से स्माइल के साथ सभी हम लोग आज स्टार्ट करेंगे. पहले हम लोग लेंगे सिटिंग पोजीशन में ही स्ट्रेचिंग जो सभी मेरे साथ कर सकते हैं जितनी भी फैकल्टी है आप कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाएं. क्लियर इंटरलॉक करेंगे उंगलियों को. ये डेली स्ट्रेचिंग आप ऑफिस टाइम में चेयर पोज पे बैठ के आप इजी वे में कर सकते हैं. आपको शोल्डर पेन स्टिफनेस देखिए एक्चुअली योगा से क्या होता है स्टिफनेस दूर होती है हमारी बॉडी में. पेन जिसे बोलते हैं आज हमारी कभी कमर में दर्द है कभी नेक पेन है कभी शोल्डर पेन है तो वो सिर्फ स्टिफनेस की वजह से होती है. स्टिफनेस मसल्स में आती है ब्लड सर्कुलेशन रुकता है. जैसे ही हमने स्ट्रेचिंग किया या कुछ आसन किया तो स्टिफनेस दूर होती है ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है तो पेन अपने आप ही कम होता है. ठीक है तो सबसे पहले इंटरलॉक करेंगे उंगलियों को. आप अच्छे से स्ट्रेच करें सभी मेरे साथ करते जाएं. आप और स्ट्रेच करेंगे स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाएंगे हर आसन को फील करते हुए. स्लोली कम बैक राइट पाम को रखेंगे लेफ्ट शोल्डर बोन पर. लेफ्ट शोल्डर बोन पर स्ट्रेच गुड अप चेंज लेफ्ट पाम राइट शोल्डर बोन स्ट्रेच. नेक पेन सर्वाइकल पेन शोल्डर पेन धीरे से वापस रिलैक्स. आगे लेके आएंगे दोनों हाथों को इंटरलॉक करें. इंटरलॉक करें अच्छे से स्ट्रेच करके रखें क्लॉकवाइज. वन टू स्लोली थ्री. ये डेली स्ट्रेचिंग जो आप ऑफिस टाइम में जैसे अभी सिटिंग पोजीशन में कर रहे हैं वैसे करते जाएं. थ्री गुड फोर फाइव एंटी क्लॉकवाइज. फाइव फोर थ्री टू वन रिलैक्स. स्लोली कम बैक गुड. अभी से दर्द हो गया रिलैक्स. चलिए अब शोल्डर मूवमेंट करेंगे ठीक क्लॉकवाइज. वन टू थ्री सभी करते जाएं साथ में प्लीज. फोर फाइव एंटी क्लॉकवाइज. फाइव फोर थ्री टू वन रिलैक्स. स्टिफनेस है मतलब बहुत स्टिफ है बॉडी. ठीक है चलिए अब ट्विस्टिंग राइट साइड टर्न साइड चेंज लेफ्ट साइड टर्न फिर से राइट साइड टर्न लेफ्ट साइड टर्न रिलैक्स. अब हाथों के स्ट्रेंथ के लिए अंगूठे अंदर मुठिया बांधेंगे ट्विस्ट करेंगे अच्छे से ट्विस्ट करें मुठिया बांध लें सभी. वन खूब अच्छे से ट्विस्ट करें. टू गुड थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन. अब थोड़ा सा फास्ट करेंगे हर बार मुठिया खोलेंगे और बंद करेंगे फास्ट करते जाएं फास्ट और फास्ट फास्ट गुड फास्ट और फास्ट. सारे स्टूडेंट भी एंजॉयमेंट के साथ करेंगे और फास्ट. लास्ट टेन काउंट फास्ट. नहीं नहीं वापस नहीं जाना है. वन टू थ्री फोर वापस नहीं. फाइव नाइन सिक्स सेवन एट नाइन टेन रिलैक्स अच्छे से रिलैक्स करेंगे गुड. अब प्लीज सभी अपनी मैट पे खड़े हो जाएं. कुछ आसन लेंगे स्पाइन फ्लेक्सिबिलिटी के लिए नी पेन थाई मसल्स के लिए. क्लियर ज्यादातर आपने देखा होगा बैक पेन का इश्यू और एक सर्वाइकल पेन का इश्यू मैक्सिमम है ठीक. और एक है डाइजेशन रिलेटेड जैसे एसिडिटी का प्रॉब्लम सभी को मिलेगा. 90% डिसीज जो होती है हमारे इनडाइजेशन के कारण होती है. ठीक है अगर इनडाइजेशन हुआ तो एसिडिटी एसिडिटी हुआ तो कोलेस्ट्रॉल प्रॉब्लम भी एसिडिटी से ही बनता है.
तो जितने भी आसन है योगा हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है. तो सभी खाए पिए मौज करें और साथ में योग करें. क्लियर? तो आ जाए सभी मैट पे प्लीज. स्टार्ट करेंगे स्टूडेंट. फर्स्ट लेंगे अर्ध चक्रासना. राइट राइट हैंड आप जाएंगे लेफ्ट साइड. स्ट्रेच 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 और साइड बैंड करेंगे. स्ट्रेच करें होल्ड करेंगे. गुड. स्लोली कम बैक. साइड चेंज. लेफ्ट हैंड अप. स्ट्रेच लेफ्ट साइड एंड बैंड राइट राइट होल्ड. स्लोली कम बैक. गुड. त्रिकोणासन. पैरों में गैप. स्पाइन के लिए बैक पेन के लिए थाई मसल्स के लिए जाएंगे नीचे. राइट हैंड से लेफ्ट पैर के एंकल को अच्छे से होल्ड करेंगे. क्लियर? देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड पूरी ट्विस्ट करें. पूरा ट्विस्ट करें. होल्ड करेंगे सिर्फ 5 काउंट. 1 गुड. 2 3 4 5. साइड चेंज साइड चेंज. लेफ्ट हैंड राइट लेग होल्ड. 1 ओनली 5 सेकेंड होल्ड. 2 3 4 5. स्लोली कम बैक रिलैक्स. चल एक और आसन हम लेंगे थाइस और नीज के लिए. होल्डिंग करेंगे सभी बहुत अच्छे से. अपने कैपेसिटी को देखेंगे. ठीक. वीरभद्रासना. राइट लेग आगे लेफ्ट लेग पीछे. राइट लेग को पहले सभी बैंड करेंगे. सभी बैंड करें राइट लेग. लेफ्ट लेग स्ट्रेच. दोनों हाथ कान से लगाएंगे. हल्की सी बैकवर्ड बैंडिंग. सिर्फ 5 सेकेंड होल्ड. होल्ड. 1 गुड. 2 3 4 5. स्लोली कम बैक. साइड चेंज. लेफ्ट साइड. लेफ्ट लेग बैंड. राइट लेग स्ट्रेट और स्ट्रेच करें. सिर्फ पंजों पे आना है. एड़ियां उठी हुई. हल्की से बैकवर्ड बैंडिंग लेते हुए होल्ड करेंगे. सिर्फ 5 काउंट. 1 2 3 4 5. सीट रिलैक्स. गुड. देखिए हर आसन को आप फील करें. आसन में तीन ही सिर्फ 3 इफेक्ट होते हैं. एक होता है पहला दबाव खिंचाव और ट्विस्टिंग. ठीक. जितने भी स्ट्रेचिंग है ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है. पेन रिलीफ होगा. क्लियर? अब मैं आपको एक बहुत अच्छा आसन बताऊंगी जो है बैक पेन लंबर पेन के लिए. दोनों पैरों में सिर्फ शोल्डर जितना गैप. दोनों हाथ सामने. द्विभुज कटी चक्रासन. जब भी बैक पेन हो द्विभुज कटी चक्रासन करें. दोनों हाथ लेके जाएंगे राइट साइड फेस सामने. हाथों में गैप जितनी आगे रहेगी उतनी ही राइट साइड. गुड. साइड चेंज. लेफ्ट साइड फेस सामने. अब यहां पर हाथों की पोजीशन चेंज. राइट हैंड पीछे. ठीक. कमर पर इस तरह से. लेफ्ट हैंड शोल्डर पर. अब राइट साइड ट्विस्ट करें. राइट साइड ट्विस्ट करें. फेस पीछे और पीछे. साइड चेंज. लेफ्ट साइड हाथों की पोजीशन चेंज. हाथों की पोजीशन चेंज. गुड. लेफ्ट साइड slowly come back. जब भी आपको बैक पेन हो फॉरवर्ड बैंडिंग बैकवर्ड बैंडिंग नहीं करना है. सिर्फ ट्विस्टिंग करना है. जस्ट लाइक दिस. राइट देन लेफ्ट राइट एंड लेफ्ट. हर बार ट्विस्टिंग करेंगे इससे स्पाइन फ्लेक्सिबल रहेगी. क्लियर? चलिए एक आसन और थाइस और नीज के लिए. चेयर पोज. बैठना नहीं है. बिना चेयर के चेयर पोज लगाना है. दोनों पैर मिले हुए. दोनों हाथ सामने. राइट वेट. अब बैकबोन स्ट्रेट रखते हुए डायरेक्ट जाएंगे नीचे. सिर्फ 10 सेकेंड होल्ड करेंगे. गुड. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10. Slowly come back. Very good. Kya baat hai? Relax. Take a deep breath. पहले अच्छे से रिलैक्स करेंगे. हर बार दंडासन में आंखें बंद. चलिए अब हम लोग करेंगे सूर्य नमस्कार. सूर्य नमस्कार के बहुत सारे बेनिफिट हैं. नहीं, इसमें 12 स्टेप होती है सूर्य नमस्कार में. सिर्फ सूर्य भगवान को नमस्कार करने से सूर्य नमस्कार नहीं होगा. एक राउंड में 12 स्टेप होती है. सभी स्टूडेंट अच्छे से करेंगे, बाकी फैकल्टी ध्यान से सुनेंगी. अगर आप डेली में सिर्फ सूर्य नमस्कार 5 राउंड आपने किया, जो स्ट्रेचिंग बताई मैंने वो किया, प्राणायाम किया, तो बहुत है. क्लियर? एक बार आप ध्यान से सुनेंगे, 12 स्टेप मेरे साथ करेंगे, उसके बेनिफिट मैं आपको बताती जाऊंगी. प्लीज मैट पे आगे आ जाएं सभी. फर्स्ट, नमस्कार मुद्रा. सेकंड, हस्त उत्तानासन, बैकवर्ड बैंडिंग. थ्री, पादहस्तासन, फॉरवर्ड बैंडिंग. दोनों हथेलियां जमीन से टच, फोरहेड नी से लगा हुआ, होल्ड. गुड. नेक्स्ट, राइट लेग आगे, अश्व संचालन. राइट लेग आगे, लेफ्ट लेग पीछे, जस्ट लाइक दिस. गुड. दंडासन, राइट लेग को रखेंगे लेफ्ट लेग के पास में. मैं हाथों की स्ट्रेंथ बढ़ाएंगे, हेड टू टेलबोन एक सीध में. गुड. अष्टांग नमस्कार, यहां पर धीरे से नीचे आएंगे, सिर्फ आपके पंजे, नी, चेस्ट और चिन जमीन पर टच. इससे ऑक्सीजन लेवल इंक्रीज होता है आपके लंग्स में. नेक्स्ट, भुजंगासन, दोनों पैर स्ट्रेट, दोनों हाथ स्ट्रेट अप. बेली फैट के लिए, बैक पेन के लिए, थायराइड के लिए. नेक्स्ट, भुजंग पर्वतासन या अधोमुख श्वानासन, डाउनवर्ड फेस डॉग. एड़ियां जमीन पे लगी हुई, वी शेप, होल्ड. माइग्रेन के लिए ये बेस्ट आसन है, होल्ड करें. नेक्स्ट, लेफ्ट लेग आगे, अश्व संचालन. गुड. फिर से पादहस्तासन, दोनों पैर साथ में. नेक्स्ट, हस्त उत्तानासन, बैकवर्ड बैंडिंग. नमस्कार मुद्रा, रिलैक्स. ये हुआ एक राउंड सूर्य नमस्कार का. सेम ऐसे ही सूर्य नमस्कार हम 2 राउंड और लेंगे. रेडी? रेडी स्टूडेंट? चलिए स्टार्ट करें. 1, नमस्कार मुद्रा. 2, बैकवर्ड बैंडिंग. 3, पादहस्तासन. 4, अश्व संचालन. राइट लेग आगे, गुड. नेक्स्ट, दंडासना, राइट लेग को रखेंगे लेफ्ट लेग के पास में. नेक्स्ट, अष्टांग नमस्कार. नेक्स्ट, भुजंगासन. ये आसन पीसीओडी, पीसीओएस, मोनोपॉज में भी बहुत हेल्प करता है, भुजंगासन. नेक्स्ट, पर्वतासन या वी शेप, अधोमुख श्वानासन. नेक्स्ट, लेफ्ट लेग आगे, अश्व संचालन. कॉन्स्टिपेशन, इनडाइजेशन. नेक्स्ट, दोनों पैर साथ में. अगेन माइग्रेन, इंसोमेनिया, डिप्रेशन, स्ट्रेस. नेक्स्ट, हस्त उत्तानासन, बैक पेन. नेक्स्ट, नमस्कार मुद्रा, रिलैक्स. टेक अ डीप ब्रेथ. एक लास्ट राउंड, सभी फिर से स्टार्ट करेंगे. लास्ट राउंड पूरी एनर्जी के साथ स्टार्ट. 1, गुड. 2, बैकवर्ड बैंडिंग. 3, पादहस्तासन.
गुड. फोर अश्व संचालन राइट लेग आगे. फाइव दंडासन दोनों पैर साथ में. गुड. सिक्स अष्टांग नमस्कार. हिप्स को ऊपर हवा में चेस्ट पे दबा. नेक्स्ट भुजंगासन. गुड. पर्वतासन अधोमुख शवनासन. नेक्स्ट लेफ्ट लेग आगे. अगेन अश्व संचालन दोनों पैर साथ में. पादहस्तासन हस्तोत्तानासन. नमस्कार मुद्रा. रिलैक्स रिलैक्स. जब भी आसनों के बाद हम लोग रिलैक्स करेंगे दंडासन में दोनों हाथ पीछे राइट हैंड से लेफ्ट हैंड की कलाई को पकड़ेंगे. हल्का सा पीछे देखेंगे आंखें बंद. रिलैक्स. स्लोली कम बैक. चलिए अब हम लोग सिटिंग पोजीशन के आसनास लेंगे. तो प्लीज बी सिटेड इन कंफर्टेबल पोजीशन. बैठ जाए तभी अपने आसन बैठ जाए. अब मैं आपको इसमें बताऊंगी नी पैन. क्लियर. नी पैन के लिए काप्स मसल्स के लिए वेरिकोज वेन. जिनका स्टैंडिंग पोजीशन का काम ज्यादा है जो खड़े रहकर बहुत ज्यादा काम करते हैं उनको वेरिकोज वेन का प्रॉब्लम होता है. तो जो स्ट्रेचिंग है वो आपको बहुत हेल्प करेगी वेरिकोज वेन के लिए. दोनों पैर सीधा. बैकबोन स्ट्रेट करके बैठेंगे. दोनों हाथ रखेंगे कमर के पास में. दोनों हाथ पास में रखें. दोनों हाथ पीछे नहीं. बैकबोन स्ट्रेट. अब पंजों की स्ट्रेचिंग स्टार्ट करेंगे. पूरे बाहर खींचें. स्ट्रेच करें. नी पैन के लिए अंदर. काप्स मसल्स के लिए फिर से स्ट्रेच आउट अच्छे से अंदर. गुड. करते जाए मूव. थ्री गुड. फोर गुड. फाइव सर्कल क्लॉकवाइज. वन अच्छे से. टू गुड. थ्री फोर फाइव एंटी क्लॉकवाइज. फाइव गुड. फोर गुड. थ्री टू वन रिलैक्स. वक्रासन सबसे पहले हम लेंगे पश्चिमोत्तानासन. चलिए फिर से अगेन. आजकल की टीनेजर्स में ज्यादातर पीसीओडी पीसीओएस का प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो गया है. स्ट्रेस लेवल को भी कम करेगा पश्चिमोत्तानासन. पीरियड इरेगुलर में भी हेल्प करेगा. दोनों पैर स्ट्रेट. दोनों हाथ साइड से ऊपर. अप. पैर दोनों स्ट्रेट रहेंगे. बेंड नहीं करना है. अब धीरे से आएंगे आगे. डाइजेस्टिव सिस्टम को इंप्रूव करता है पश्चिमोत्तानासन. सभी एंकल पकड़ लें. होल्ड. फोरहेड नी से टच करेंगे. आंखें बंद. होल्ड. Slowly come back. Again, slowly come back. Good. Take a deep breath. अब हम लेंगे फिर से spine के लिए. spine flexible के लिए. again PCOD PCOS के लिए. right leg fold. वक्रासना. digestion के लिए. belly fat के लिए. right leg fold. right leg को hold करेंगे left hand से. इस तरह से. अब left hand पीछे स्पाइन के सीध में. ट्विस्ट करना है राइट साइड. राइट साइड ट्विस्ट करें. होल्ड. राइट लेग को खूब अच्छे से होल्ड करें. स्लोली कम बैक. कम बैक. सेम ऐसे लेफ्ट लेग से. लेफ्ट लेग फोल्ड. लेफ्ट लेग को होल्ड करेंगे राइट हैंड से. राइट. लेफ्ट साइड ट्विस्ट. लेफ्ट हैंड जाएगा पीछे स्पाइन की सीध में. और ट्विस्ट करें. और ट्विस्ट करें. धीरे से वापस. रिलैक्स रिलैक्स. ये डायबिटीज के लिए भी बहुत अच्छा आसन है. ज्यादातर आपने डायबिटीज में सुना होगा मंडूक आसन. पर किसी भी एक आसन से कोई भी एक डिसीज कवर नहीं होती है. ग्रुप ऑफ आसनास होते हैं.
मंडुकासन भी डायबिटीज के लिए बहुत अच्छा आसन है, हम लोग करेंगे अभी। सबसे पहले हम लोग लगाएंगे कैमल पोज, राइट लेग फोल्ड, लेफ्ट लेग फोल्ड, क्लियर। वज्रासन में आने के बाद खड़े हो जाएंगे इस पोजिशन में, दोनों हाथ कमर पर, ठीक। बैकवर्ड बाइंडिंग लेंगे और चेस्ट को पूरा ओपन करेंगे। बैकवर्ड बाइंडिंग ले, लंग्स के लिए, अस्थमा के लिए, थायराइड के लिए, अगेन यूट्रस, ओवरीज, होल्ड, स्लोली कम बैक। धीरे से आएंगे वज्रासन में। अब लगाएंगे शशांकासन। जब भी खूब ज्यादा स्ट्रेस महसूस हो या थकान महसूस हो, शशांकासन लगाएं। वज्रासन में बैठने के बाद आगे से पैरों में गैप करेंगे, आगे से पैरों में गैप करें, रिलैक्स। आएंगे नीचे, रिलैक्स। ये स्ट्रेस के लिए बहुत अच्छा आसन है। स्लोली कम बैक, दोनों पैर सामने, दोनों पैर सामने, चलो। अब एक आसन और, जो फिर से थाई मसल्स के लिए, नी पेन के लिए, बैक पेन के लिए, आपकी टेलबोन को स्ट्रॉन्ग करेगा। बटरफ्लाई पोज, बटरफ्लाई पोज लगाएंगे सभी, दोनों पंजे मिलाएं। बैकबोन धीरे से स्ट्रेट करना है, इंटरलॉक करके दोनों हाथों को रखेंगे पंजे के नीचे। अब अच्छे से अप डाउन करेंगे गर्ड, और अच्छे से थोड़ा सा फास्ट करेंगे, थोड़ा सा फास्ट और फास्ट और फास्ट और फास्ट। बटरफ्लाई पोज, तितली आसन, अच्छे से फास्ट करते जाएं और धीरे से उड़ जाएं, और फास्ट, रिलैक्स। धीरे से वापस बैकबोन स्ट्रेट रखते हुए, पैरों को पूरा खोलते हुए आएंगे नीचे, आ जाए नीचे, आंखें बंद, फोरहेड लगा दें जमीन से, रिलैक्स। खूब अच्छे से थाई मसल्स को रिलैक्स करें। धीरे से वापस गुड, दोनों पैर सामने, अच्छे से रिलैक्स करें। चलिए, ये जितने भी आसन मैंने आपको बताए हैं, इससे बॉडी में फिजिकल हेल्थ के साथ में आपको मेंटल रिलीफ बहुत अच्छे से मिलेगा, स्ट्रेस लेवल कम होगा। चलिए, और बहुत सारे आसन हैं, मैं अब लेट के आसन नहीं करवाऊंगी। चलिए, सभी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाएं। सबसे पहले हम लोग लेंगे अब आई एक्सरसाइज, सभी मेरे साथ करेंगे। आई एक्सरसाइज में आपका स्ट्रेस लेवल भी कम होता है, जितने भी आपको मैं आई एक्सरसाइज अभी बताऊंगी। आई एक्सरसाइज में स्ट्रेस लेवल कम होगा, माइग्रेन के लिए भी बहुत अच्छी आई एक्सरसाइज। साथ में अभी आपका जितना भी वर्क है, कंप्यूटर, लैपटॉप, तो कोशिश करें कुछ एक्सरसाइज है इसमें या त्राटक डेली आप करें। बैकबोन स्ट्रेट रखेंगे। आई एक्सरसाइज में सिर्फ आई बॉल का मूवमेंट होगा, नेक मूवमेंट नहीं, क्लियर। चलिए, अब देखेंगे, अप डाउन, लुक अप, लुक डाउन, अप डाउन, गुड, अप डाउन करते जाए, अप डाउन। अब देखें, लुक राइट लेफ्ट, राइट लेफ्ट, राइट लेफ्ट, राइट लेफ्ट, राइट लेफ्ट, रिलैक्स। क्लॉकवाइज बड़े सर्कल में गोल घुमाना है, क्लॉकवाइज, वन, आंखों को पूरा स्ट्रेच करते हुए, टू, थ्री, फोर, फाइव, एंटी क्लॉकवाइज, फाइव, फोर, थ्री, टू, वन, रिलैक्स। अब दोनों आंखों से एक साथ देखेंगे हमारे नोज टिप को, आंखों को पूरा स्ट्रेच करते हुए, देखिए, स्टार्ट, वन,
रिलैक्स रिलैक्स में आके क्लोज आई क्लोज टू क्लोज थ्री रिलैक्स फोर रिलैक्स फाइव रिलैक्स अब ब्लिंक करेंगे थोड़ा सा फास्ट हल्के चक्का है ब्लिंक ब्लिंक योर आईज Blink your eyes, fast, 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 five, four, fast, three, good, two, one, relax. अब मैं आपको एक बहुत मेडिटेशन भी है त्राटक त्राटक तीन टाइप से होता है एक होता है कैंडल त्राटक सबसे फर्स्ट सेकेंड होता है बिंदु त्राटक या एक पॉइंट को देखना थर्ड होता है मेडिटेशन जो सूर्य की रोशनी होती है उसको देखना मैं आपको करवाऊंगी सेकंड वाला त्राटक जिसे बोलते हैं बिंदु त्राटक इससे कॉन्सेंट्रेशन पावर भी इंक्रीज होता है ठीक है स्ट्रेस लेवल भी दूर होता है ठीक है माइग्रेन के लिए बहुत अच्छा है तो सिर्फ हम एक मिनट करेंगे त्राटक किसी भी एक पॉइंट को हम देखें किसी भी एक पॉइंट को देखते जाए सिर्फ कोशिश करनी है ब्लिंक नहीं करना है गुड डोंट ब्लिंक योर आईज गुड देखते जाएं, गुड डोंट ब्लिंक लास्ट के फाइव काउंट फाइव फोर थ्री टू वन रिलैक्स क्लोज योर आईज रिलैक्स Slowly open your eyes. ये हुए आसन आई एक्सरसाइज अब हम लोग लेंगे फेस योगा राइट चलिए फेस योगा में सब रेडी हैं वाह वाह सबसे ज्यादा हैप्पी फेस योगा में ठीक है स्टार्ट करते हैं ब्यूटीफुल लेडीज के लिए देखिए सबसे पहले फोरहेड रिंकल्स के लिए आंखों के डार्क सर्कल के लिए मैं आपको बताऊंगी लाफिंग लाइंस के लिए बताऊंगी चिन बोन ठीक है रिलैक्स स्टार्ट करेंगे सबसे पहले फोरहेड लाइंस के लिए फोर फिंगर टिप सेंटर में रखेंगे और हल्का सा प्रेस करेंगे प्रेस करें कुछ फेस योगा पोजेस आप डेली करें स्ट्रेच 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 होल्ड अब लेफ्ट हैंड जाएगा राइट टू लेफ्ट राइट हैंड जाएगा लेफ्ट टू राइट स्ट्रेच वन वन गुड टू टू थ्री थ्री फोर फोर फाइव फाइव रिलैक्स डार्क सर्कल रिंकल्स के लिए हर बार आपको सिर्फ हाफ सर्कल बनाना है मैं कहा हाफ सर्कल वन वन गुड टू फर्स्ट फिंगर से स्ट्रेच करते हुए टू थ्री थ्री फोर फोर फाइव फाइव रिलैक्स अगेन डार्क सर्कल और रिंकल्स के लिए फर्स्ट टू फिंगर वी शेप बनाएंगे जस्ट लाइक दिस वी शेप ठीक स्ट्रेच एंड लुक अप वी शेप स्ट्रेच करें लुक अप रिलैक्स स्ट्रेच लुक अप
relax. Stretch, look up, relax. Make a balloon pose. Make a gargle pose, leke jayenge right, left. Relax. Gargle pose, balloon pose, daily karein. Make a fish pose. Relax. Again, fish pose. Relax. Kareena Kapoor yehi karti hai. Good. Again, fish pose. Relax. अब हम laughing line को cover करेंगे. टंग को यहां पे लगाएंगे. Stretch करें. Relax. Side change. Relax. अब टंग को up and down. Side change, left side. Relax. Relaxation, blood circulation के लिए chin bone पर हम लोग first finger और thumb से मसाज करेंगे. Right से left. Chin bone, left से right. Again, right to left. Left to right. फिर से पूरे फेस मसल्स पे ब्लड सर्कुलेशन फास्ट करेंगे. फर्स्ट फिंगर और थंब से पिंच करें चिन अच्छे से पूरे चिक पर चिन पर करते जाएं. फोरहेड करते जाएं. नेक मसल्स रिलैक्स. अब कवर करेंगे डबल चिन के प्रॉब्लम को. ठीक, डबल चिन पाउच पोज बनाएंगे. मेकअप पाउच पोज. गुड. बिना बताए सभी मेकअप पाउच पोज. लुक अप. रिलैक्स. फिर से मेकअप पाउच पोज. लुक अप. रिलैक्स. ठीक है, एक बार फिर से एक दूसरा और बताती हूँ आपको. अपर लिप से लोअर लिप को कवर करेंगे. लुक अप. रिलैक्स. बैकबोन स्ट्रेट करके बैठें प्लीज सभी. फिर से अपर लिप को लोअर लिप से कवर करेंगे. Relax. Clear. एक फील करें नए ग्लो को. फील करें. चलिए एक लास्ट और बताती हूँ. थोड़ा सा ऊपर देखेंगे और पूरे मुंह को खोलेंगे. जितना खोलते हैं उसे थोड़ा सा और ज्यादा पूरा ओपन करें. ओपन. Relax. फिर से एक बार और. रिलैक्स. सबसे पहले आंखें बंद करेंगे. डीप ब्रीथिंग स्टार्ट करेंगे. पहले अच्छे से रिलैक्स. स्लोली कम बैक. अब हम लोग लेंगे ब्रीथिंग टेक्निक.
ब्रीथिंग टेक्निक में सबसे पहले हम लोग लेंगे कपालभाति। कपालभाति में सिर्फ आपको स्ट्रोक बताऊंगी, सिर्फ 20 स्ट्रोक लेंगे हम लोग, क्योंकि इसमें पूरा प्रेशर हमारे एक्चुअली एब्डोमिनल पर रहता है। तो सिर्फ आप ध्यान से सुनेंगे, ये भी शुगर के लिए, थायराइड के लिए, ठीक है, बेली फैट के लिए बहुत अच्छी क्रिया है। एक बार ध्यान से देखेंगे, पोर्ट के साथ सिर्फ ब्रीथ आउट करेंगे, आप लोग ट्राई करें घर पर इसको, बहुत अच्छी क्रिया है। एक बार फिर हम लोग 10 स्ट्रोक जरूर लेंगे, एक बार सभी मेरे साथ 10 स्ट्रोक लें, स्टार्ट। रिलैक्स रिलैक्स, आंखें बंद, आंखें बंद। अब हम लेंगे भस्त्रिका क्रिया, जो बहुत ही पावरफुल क्रिया है। मेरे साथ भस्त्रिका क्रिया लेंगे, पूरी क्रिया 2 राउंड में हम लोग करेंगे, आंखें बंद करेंगे उसके बाद, और सिर्फ 1 मिनट मेडिटेशन लेंगे, उसके बाद लास्ट में प्राणायाम। भस्त्रिका क्रिया से हमारी बॉडी में एक हीट जनरेट होती है, तो ध्यान से करें, आंखें बंद करके करेंगे पूरी क्रिया, और उसके बाद ब्रीथ को फील करेंगे। एक बार ध्यान से सुनेंगे, अंगूठे अंदर मुट्ठियां बंद करेंगे, क्लियर, दोनों हाथ की पोजिशन, ये लंबी गहरी सांस लेंगे, फोर्थ के साथ ब्रीथ इन, मुट्ठियों को आसमान की ओर खोलेंगे, फोर्थ के साथ ब्रीथ आउट, फोर्थ के साथ, नाक से ब्रीथ इन, नाक से ब्रीथ आउट, मुंह से नहीं, स्टार्ट। सिर्फ 10 स्ट्रोक लेंगे, स्टार्ट, क्लोज योर आईज, 1 2 गुड, फोर्थ के साथ 3 कट जाए, 4 5 गुड, 6 गुड, 7 8 9 10 रिलैक्स, आंखें बंद, लंबी गहरी सांस ले, लंबी गहरी सांस। अब आपके लंग्स की कैपेसिटी को फील करें, एक बार फिर से हम करेंगे ये पावरफुल क्रिया, भस्त्रिका क्रिया, स्टार्ट, सिर्फ 10 स्ट्रोक, फोर्थ के साथ ब्रीथ आउट, गुड, 3 4 5 6 7 गुड, 8 फोर्थ के साथ, 9 10 रिलैक्स, क्लोज योर आईज, ब्रीथ को नॉर्मल करें। रिलैक्स, स्लोली कम बैक, ओपन योर आईज। ये जो भस्त्रिका क्रिया है, इससे आपको आप ये जो लंग्स कैपेसिटी इंक्रीज होती है, बीपी के लिए बहुत अच्छी है, अस्थमा के लिए बहुत अच्छी है, कफ का प्रॉब्लम कभी नहीं होता है। तो डेली 2 से 3 राउंड करें, पर इसके बाद डीप ब्रीथिंग जरूर लें, क्लियर। चलिए लास्ट में हम लोग लेंगे अब प्राणायाम। प्राणायाम तो आप सभी ने सुना होगा, अनुलोम विलोम, जिसे बाबा रामदेव बोलते हैं। अनुलोम विलोम ना बोलते हुए हम लोग बोलते हैं प्राणायाम। और आपने एक चीज और सुनी होगी आयुर्वेदा में, वात पित्त और कफ, राइट, इन तीनों के इनबैलेंस से ही हमारी बॉडी में डिसीज होती है, ठीक है। तो इन तीनों को बैलेंस करने का काम सिर्फ और सिर्फ करता है प्राणायाम। तो कोशिश करेंगे, मैं आपको इसकी टेक्निक बताती हूँ, सिर्फ 2 मिनट हम लोग प्राणायाम लेंगे, ये भी एक मेडिटेशन है, क्लियर। राइट हैंड सेंटर पर रखेंगे, 2 फिंगर, ठीक, थंब और लिटिल फिंगर को हम लोग चलाएंगे। थंब से राइट नोस्ट्रल बंद करें, ठीक, राइट नोस्ट्रल बंद करने के बाद लेफ्ट नोस्ट्रल से ब्रीथ इन, लेफ्ट नोस्ट्रल से ब्रीथ इन, लेफ्ट नोस्ट्रल बंद, राइट से ब्रीथ आउट, राइट से ब्रीथ आउट, वहीं से ब्रीथ इन, जहां से ब्रीथ आउट वहीं से ब्रीथ इन, साइड चेंज, ब्रीथ आउट,
Opposite side se breathe out. Good. Breathe in. Side change. Breathe out. Breathe in. Side change. Breathe out. Breathe in. Karte jayenge sabhi. ये भी एक बहुत अच्छी मेडिटेशन क्रिया है. हमारे विचारों को कम करें, थॉट्स को कम करें, पूरे मन को केंद्रित करेंगे सिर्फ और सिर्फ हमारे ब्रीथिंग पर. लंबी गहरी सांस लेते जाएं और लंबी गहरी सांस छोड़ते जाएं, करते जाएं, वापस नहीं आएंगे. सारे स्टूडेंट प्लीज, इससे कॉन्सेंट्रेशन पावर बढ़ता है. करते जाएं. सिर्फ एक मिनट और करते जाएं सभी. Slowly come back, relax. Relax. Sorry. अब बताएं आपके questions. ये आप प्राणायाम, आपने एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगी, प्लीज एक मिनट और. आप लोगों ने न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा, एग्जाम के पहले जो भी कॉम्पिटेटिव के एग्जाम की तैयारी करते हैं, एग्जाम के पहले हमने उनके इंटरव्यूज होते हैं तो वो लोग हर बार बताते हैं कि हमने दिन में इतनी बार, तीन बार, चार बार प्राणायाम किया. सुना होगा आपने नाड़ी शोधन प्राणायाम जिसे बोलते हैं, ये वही प्राणायाम है जो मैंने आज आपको बताया है. तो प्लीज आप उसको डेली करें, दिन में एक बार, दो बार, तीन बार, बैक टाइम पे अगर करेंगे तो उसके रिजल्ट अलग है, मॉर्निंग में करते हैं तो उसके रिजल्ट अलग है. तो आपसे रिक्वेस्ट है एग्जाम टाइम में प्राणायाम जरूर करें. वैसे तो करना ही है, बाकी एग्जाम टाइम में स्पेशली आपको हेल्प मिलेगी. ठीक, चल Am I audible now? Yes. Okay, everyone. There are a few questions. It was really a nice session. So, best result
के लिए हमको योगा कब कब करना चाहिए, लाइक टाइमिंग्स, व्हाट आर द गुड टाइमिंग्स फॉर डूइंग द योगा? गुड क्वेश्चन, मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर करती हूँ, प्लीज आप लोग सभी ध्यान से सुने। गुड टाइमिंग की अगर बात करें तो मॉर्निंग टाइमिंग इज बेस्ट टाइमिंग, ठीक है। एम्प्टी स्टमक रहता है मॉर्निंग में, आप अर्ली मॉर्निंग उठे, उसके बाद आप एक ग्लास वार्म वाटर ले सकते हैं, एक ग्लास दो ग्लास, फिर हाफ एन आवर का गैप करने के बाद, फ्रेशन अप होने के बाद आप योगा कर सकते हैं, क्लियर। बट अब आप बोलेंगे अर्ली मॉर्निंग, मैडम ने तो बोल दिया भैया अर्ली मॉर्निंग ही बेस्ट टाइमिंग है, पर हमारे पास तो टाइम ही नहीं है, ठीक। फिर आपकी वही वाला डिक्शनरी का एक क्वेश्चन बड़ा, आज नहीं कल पक्का, या टाइम नहीं है। तो बेस्ट टाइमिंग, आपके पास जब टाइम है आप प्लीज योगा करें, प्राणायाम करें, ब्रीथिंग एक्सरसाइज करें, सभी टाइमिंग बेस्ट टाइमिंग है, पर बेस्ट टाइमिंग ऑलवेज मॉर्निंग टाइमिंग। थैंक यू। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, योगा सिर्फ फिजिकल हेल्थ का काम करता है या इसके मेंटल हेल्थ पे भी इफेक्ट होता है? डेफिनेटली फिजिकल हेल्थ के साथ ये मेंटल हेल्थ पे बहुत ज्यादा वर्क करता है, क्लियर। जितने भी मैंने आपको आसन बताए हैं, उस आसन से हमारी बॉडी में हैप्पी हार्मोन रिलीज होते हैं जो हमारे स्ट्रेस लेवल को बिल्कुल कम कर देता है। तो इसलिए आसनों के साथ में प्राणायाम, बट इसका मेन बेसिक ये है कि आप इसको डेली अपने रूटीन में करें और इसको रेगुलर करें। अगर आप रेगुलर करेंगे तो ही इसके बेनिफिट मिलेंगे मेंटल लेवल पर और एक फिजिकल लेवल पर। स्ट्रेस लेवल पर अगर आपको इसको अपनाना है तो प्लीज आप डेली डेली आप इसका अभ्यास करें आसनों का। योगा इज नॉट जस्ट अ मेडिसिन, ओके, जो हमने आज लिया और कल उसके रिजल्ट हमें मिलेंगे, या अभी हमने किया तो शाम तक हमको उसका रिजल्ट मिलेगा। डेली प्रैक्टिस से ही पॉसिबल है मेंटल हेल्थ और फिजिकल हेल्थ। करेक्ट, सही बोला। वुमेन्स हेल्थ के लिए आप कौन सा योगा आसन सजेस्ट करेंगे? ओके, देखिए आज मैंने बहुत सारे देखिए आप लोग सबसे बेस्ट है। अगर आप वुमेन्स हेल्थ की बात करते हैं तो टीन एजर्स में पीसीओडी पीसीओएस बहुत आपको एक कॉमन डिसीज मिलेगी, ठीक है। इन रेगुलर पीरियड ये प्रॉब्लम, ठीक है, मोनोपॉज की प्रॉब्लम, ये जितने भी आज मैंने आपको आसन बताए हैं वो सभी उसके साथ में सूर्य नमस्कार, जो यूट्रस और ओवरीज के लिए होता है, एक सूर्य नमस्कार हुआ, जो मैंने आज जितने भी सिटिंग पोजीशन के आसन बताए हैं, वक्रासन जस्ट लाइक कैमल पोज, दो आसन और मैं आपके साथ बेस्ट आसन शेयर करना चाहती हूँ जिसके 100% रिजल्ट वुमन हेल्थ पे इफेक्ट करते हैं। एक होता है अर्धहलासन और एक है विपरीत करनी, उसके रिजल्ट आपको 100% मिलेंगे। क्या मैं आपको करके बता सकती हूँ? ठीक, प्लीज प्लीज, ओके, जस्ट वेट अ मिनट। पर प्लीज स्ट्रेचिंग सूर्य नमस्कार के बाद ही ये आसन आपको करना है क्योंकि इसमें स्पाइन फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज्यादा जरूरी है, क्लियर। एक बार ध्यान से देखेंगे, ये आपकी सारी प्रॉब्लम का दो आसन बहुत ही अच्छा सॉल्यूशन है। रिलैक्स, ठीक। सबसे पहले मैं जाऊंगी अर्धहलासन, दोनों पैर हर एंगल पर होल्ड करते हुए 30, 45, 60 आप इस पोजीशन में होल्ड करना है। इससे यूट्रस और ओवरी पर प्रेशर, क्लियर। दोनों हाथों से मैंने सपोर्ट दिया है इस साइड, फिर धीरे से पैरों को लूज छोड़ते हुए दोनों पैर ऊपर अप होल्ड, विपरीत करनी। ये फेस के लिए भी बहुत अच्छा आसन है, स्ट्रेस के लिए। स्लोली कम बैक, अगेन अर्धहलासन, स्लोली क्लियर। डिफिकल्ट है मगर इसके 100% रिजल्ट है। मे बी प्रैक्टिस से। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है,
लाइक हम लोगों का जो लॉन्ग सिटिंग आवर्स है उसके काफी साइड इफेक्ट्स होते हैं, लाइक बैक पेन है और दूसरी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उसको कम करने के लिए योगा कैसे हेल्पफुल है और कौन सा पोज आप सजेस्ट करेंगे? कौन सा पोज मैं सजेस्ट करूंगी? देखिए, पहले तो आप अपना बॉडी पोस्चर को बिल्कुल स्ट्रेट रखें। जनरली हम घर में भी देखते हैं, बच्चे चाहे हम हो, बैठते हम स्टार्टिंग में स्ट्रेट, ठीक है, धीरे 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 हम अपने कंफर्टेबल जोन में आ जाते हैं, जस्ट लाइक राइट, फिर दिमाग में एकदम से क्लिक होता है, फिर स्ट्रेट होते हैं। अगर आपको स्पाइन हेल्दी रखनी है, आपको सर्वाइकल का प्रॉब्लम नहीं होने देना है, तो हर बार ट्विस्टिंग करें, अपने बॉडी पोस्चर को स्ट्रेट रखें, ठीक, और हर बार ट्विस्टिंग करें, चेयर पोज पे बैठ के जस्ट लाइक राइट लेफ्ट, इससे आपकी स्पाइन फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, ठीक है, ब्लड सर्कुलेशन फास्ट रहेगा और एनर्जी लेवल बढ़ेगा। जितना आप स्पाइन को फ्लेक्सिबल बनाएंगे, एनर्जी लेवल उतना ही इंक्रीज होगा। फिर से राइट एंड लेफ्ट एंड स्ट्रेच, जस्ट लाइक दिस, स्ट्रेच, रिलैक्स, क्लियर, ठीक। नेक के लिए फिर से टर्न राइट, टर्न लेफ्ट, ओनली ट्विस्टिंग, टर्न राइट, टर्न लेफ्ट, फॉरवर्ड और बैकवर्ड बेंडिंग नहीं करना है बैक पेन में, क्लियर। बहुत अच्छा बताया आपने, थैंक यू। अच्छा, लास्ट है जो अभी हम लोगों ने फेस योगा किया और आई थिंक सबने ही वो सबसे ज्यादा एंजॉय किया, एंजॉय किया, राइट, क्या है और हम क्या डेली कर सकते हैं? आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, अगर आपने उस क्रिया को डेली किया, एक तो सबसे बेस्ट बलून पोज, राइट, गार्गल पोज, करीना कपूर पोज, फिश पोज, ठीक, चार। उसके बाद डबल चेन के लिए आप जब भी फ्री बैठे हैं, आपके पास पेन रहता है, होल्ड, राइट, एक क्रिया जो है आपके साथ मैं शेयर करती हूं, अगर आपने वो क्रिया करी है तो उसके आपको 100% रिजल्ट मिलेंगे। उस क्रिया से क्या होता है, हमारे फेस में 59 मसल्स रहती है, उस 59 मसल्स में ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है, उस क्रिया से रिंकल्स फ्री और ग्लोइंग स्किन आपकी बनती है। तो आप एक बार मेरे साथ ट्राई करेंगे, मैं आपको बताती हूँ, रेडी, स्टार्ट, बलून पोज, डीप ब्रीथ, बलून पोज बनाएंगे खूब अच्छे से, थंब से नोस्टल को पैक करेंगे और चेन को लॉक करना है, स्लोली कम बैक। ये क्रिया आप डेली 2-3 टाइम्स करें, इसके 100% रिजल्ट आपको मिलेंगे, ठीक है? सो थैंक यू सो मच। एनी क्वेश्चंस फ्रॉम द ऑडियंसेस इन द चैट? और मैम, कैन यू जस्ट रिपीट द लास्ट एक्सरसाइज, सॉरी वी मिस्ड इट आउट, द बलून, अभी जो मैम, ओके ओके, धोती क्रिया, इट्स कॉल्ड धोती क्रिया, धोती क्रिया, ओके, ठीक है, सभी एक बार साथ में करेंगे, बहुत अच्छी क्रिया है, सीरियसली आप इस क्रिया को डेली करें, इसके रिजल्ट आपको 100% मिलेंगे, आज नहीं कल नहीं, 15 डेज, ओके, नॉट अ मेडिसिन, राइट। चलिए, बलून पोज, रिलैक्स, क्लियर, पूरी फेस मसल्स पे आप एक स्ट्रेचिंग फील करेंगे, राइट, और जब वापस आएंगे तब ब्लड सर्कुलेशन को फील करेंगे, वन मोर टाइम, रिलैक्स, फील दिस, राइट, गुड, चलिए, यस मैम। So we have one more question. One question from our WI chairperson, Atira. Atira, over to you. One question. Hello, ma'am. Hello. Yes, ma'am. So, while we are traveling now, we have started traveling. So we have to walk miles. So we have these feet pain. So what exercise do we do? Feet pain. Yeah. Okay. So, yahan pe kaise na? हाँ जी। आपको एक्चुअली प्रॉपर कहाँ पेन, और आप मुझे क्लियर कर सकते हैं,
आप बता सकते हैं? हाँ जी, मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर देती हूँ, ठीक है? फिट में एक्चुअली आप मुझे, हाँ जी हाँ जी, एक ओके राइट क्लियर। देखिए फर्स्ट बहुत अच्छी स्ट्रेचिंग में आपको इसकी बताती हूँ, इसके भी 100% रिजल्ट है। फर्स्ट हम लोग जब ताड़ासन करते हैं, आप मेरे साथ करेंगे तो प्लीज आपको क्लियर हो जाएगा और आपको फील होगा, ठीक। प्लीज मैट पे आ जाएं, मैट पे आ जाएं, इंटरलॉक करेंगे उंगलियों को, आप पहले स्ट्रेच करेंगे फिर धीरे से आएंगे हम लोग पंजों पर, क्लियर? आपको क्लियर है? अब यहां पर हमको अप डाउन करना है सिर्फ एड़ी को, वन अप, टू अप, थ्री अप, फोर अप, फाइव अप, रिलैक्स, क्लियर? सिंपल स्ट्रेचिंग है। यस मैम, थैंक यू मैम। ओके any other doubt from the audiences? Good afternoon ma'am, Maitre here. Ma'am, mera question tha regarding thyroid. आप ऐसे कुछ आसना सेलेक्ट तो बता सकते हो जिसके लिए थायराइड के लिए यूजफुल रहेंगे? हाँ जी, देखिए थायराइड के लिए ग्रुप ऑफ आसनास है, ठीक है, साथ में वॉकिंग मस्ट है, क्लियर? उसके लिए मैं आपको एक प्राणायाम बताती हूँ जो बहुत अच्छा प्राणायाम है थायराइड के लिए। एक तो जितने भी मैंने आज आपको सूर्य नमस्कार बताया है 12 स्टेप, वो आपको क्लियर है। सूर्य नमस्कार आप डेली करें, उसमें भुजंग आसन है थायराइड के लिए, बहुत सारे ऐसे आसन है, ठीक। कैमल पोज मैंने आज आपको बताया है, ठीक है, एक कैमल पोज और सूर्य नमस्कार, उसके बाद आप करेंगे कैमल पोज, उसके बाद आप करेंगे भुजंग आसन, राइट। और एक बहुत अच्छा आसन है मत्स्येंद्र आसन, मैं आपको करके बताती हूँ, पर प्लीज केयरफुली आसन को करेंगे, क्लियर? एक बार आप ध्यान से देखेंगे, कुछ भी डाउट हो, नहीं समझ में आता, फिर से मुझसे क्लियर करेंगे, पर गलत नहीं करना है आसन को। थायराइड के लिए बहुत अच्छा आसन है, साथ में 40 मिनट का वॉक आपको कंपलसरी रहेगा। देखिए पहले लेटेंगे, ठीक, क्लियर है? दोनों हाथ मैंने रखे हैं कमर के नीचे, जस्ट लाइक दिस। अब दोनों पैर स्ट्रेट, एल्बो तक हाथों पर प्रेशर देना है, जस्ट लाइक, ओके क्लियर? अपर बॉडी पूरी ऊपर उठी हुई, अब टॉप ऑफ द हेड जमीन से लगाया है, इस पोजीशन में टॉप ऑफ द हेड जमीन पर है, पूरे नेक मसल्स में खिंचा हुआ है, दोनों पैर स्ट्रेट हैं, हाथों पर बॉडी का वेट है, नेक पर नहीं, सिर्फ आपको 20 to 25 सेकेंड 30 सेकेंड होल्ड करना है, होल्डिंग से ही रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। धीरे से वापस आते समय फिर से हाथों पर बॉडी का वेट, दोनों हाथ बाहर, सबसे पहले नेक मसल्स को रिलैक्स करेंगे, लेके जाएंगे राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट, यस मैम थैंक यू सो मच। एनी अदर क्वेश्चंस फ्रॉम द ऑडियंसेस? इफ एनीबडी वांट्स टू आस्क एनीथिंग they can unmute themselves and ask. Okay, I think there are no more questions. So thank you so much. Thank you. Thank Once you. Again, over to Kimaya ma'am. Ma'am, you are on mute. Am I audible now? Yes, ma'am. Okay. Yeah. First and foremost, I wish everyone a happy International Women's Day.
Before I go ahead with my thank you speech, I would like to thank you, Dipali ma'am. You really have taught us a very basic and very interesting yoga exercise, I can say, or yoga steps, I can say, which will not only make the students do it every day, but even teachers can perform it sitting on the chair. उससे मतलब रोज का जो हम लोग की तकलीफ रहती है स्टैंडिंग फॉर एन आवर या बैठ के हमें सिखाना पड़ता है अभी ऑनलाइन के वक्त, तो ये बेसिक छोटी छोटी चीजें हैं जो हमें डबल चीन या यू नो ये चीक्स के यहाँ पे जो फैट्स जो मर रहता है उसके बारे में हम तो ये कहते हैं परेशान रहते हैं. सो उसके लिए हमें बहुत फायदा रहेगा एंड टीचर्स वर डूइंग इट. अभी आप जब सिखा रहे थे तो हमारे टीचर्स कर रहे थे स्टाफ रूम में भी, सो दैट शोज कि कितने इंटरेस्टेड है हमारे टीचर्स. सो थैंक यू. So I move ahead. So a very good evening to everyone on behalf of WIE, IEEE and WDC members and VSIT. Would like to felicitate Ms. Dipali Rana for the wonderful session you have conducted. I really feel lucky that I've got to attend this talented session today. I would like to present a small e-memento from our side. So thank you so much, ma'am. Just a minute, I'll just share it. Yeah, this is for you from our side. Thank you. Thank you so much for making time to be a part of our Women's Day celebration. Before we conclude this session, I would like all the participants to fill up the feedback form for this session. You'll find the link in the chat box. Everyone is kindly requested to fill it up before leaving the session. I would like to heartily thank everyone for your active participation. We hope to see you tomorrow for our next 3/2022 Break the Bias session, where we will talk about self-defense and learn different ways to protect ourselves and stay safe. So goodbye. Stay safe, everyone. Okay. And before I end this session, I want everyone to on the camera because we'll go ahead with the group photo. Yeah. Everyone, please on the camera. I hope team is taking the picture. Just once. Yes, stand with the photo. I hope team has taken the photograph. Yes, technical team. Yes, ma'am. Yeah. So I request everyone to please fill up the feedback form. It is compulsory for you all to fill up the feedback form to receive the e-certificate of participation. Don't end the meeting. So thank you so much.